वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज की वीडियो इलेक्ट्रिकल सर्किट जोन में फ्रिज और रेफ्रिजरेटर की रबड़ के ऊपर है। जो रबड़ हमारी ख़राब होने की सूरत में हमारी फ्रिज से कूलिंग ज़्यादा होती है, हमारा कंप्रेसर कंटिन्यूली चलता है और इसके अलावा हमारा बिजली का बिल ज़्यादा आता है। वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए। मैं एक रबड़ को रिपेयर करना, इसकी मेंटेनेंस करना और इसके अंदर जो आप इसको इजीली सोल्व कर सकते हैं वो मेथड शेयर करूंगा। वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, आपके लिए एज ए नॉलेज है। डियर फ्रेंड, वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया। अभी मैं आपको ये रबड़ जो है इसकी रिपेयरिंग आपको एक्सप्लेन करूंगा। ये हार्ड हो जाती है अक्सर। ये देखिए, इसके कोने से टेढ़ी हो जाएगी, यहाँ से यहाँ कोने से ये हार्ड होने की वजह से सही तरह बंद नहीं होगी। ये देखें यहाँ से गैप आ गया, ये टेढ़ी होना शुरू हो जाएगी। इसके बारे में एक्सप्लेन करूँगा। ये देखें नीचे से इसको नरम कैसे किया जाएगा, इसको मैं एक फार्मूले के ज़रिए नरम करूँगा, फिर इसको साफ़ करूँगा। साफ़ करने के बाद आपको एक्सप्लेन करूँगा। जो रबड़ सही तरह काम ना करे, ये देखें कि रबड़ आपकी प्रॉपर बंद होगी। ये देखें, ये गैप है। जब इस तरह का गैप आना शुरू हो जाएगा तो आपका कंप्रेसर कंटिन्यूटी चलेगा। जब आपका कंप्रेसर कंटिन्यूटी चलेगा तो हमारा बिल ज़्यादा आएगा और इधर हमारी प्लेट के ऊपर आइस आना शुरू हो जाएगी। आइस जब आएगी इस प्लेट के ऊपर जब आइस आना शुरू हो जाएगी, जिससे हमारा ये ड्रेन सिस्टम है, इसमें पानी का बहाव ज़्यादा हो जाएगा। नीचे वाले पोर्शन में पानी, यहाँ देखें, यहाँ पानी आना शुरू हो जाएगा क्योंकि एयर की वजह से और ज़्यादा कूलिंग की वजह से हमारा कंप्रेसर ज़्यादा ट्रिप नहीं होगा। एक मखसूस टाइम तक ट्रिप होगा, जब तक ये हमारी प्लेट के अंदर आइस होगी, हमारा टेम्परेचर मेंटेन रहेगा, जिसकी वजह से हमारे कंप्रेसर के ऊपर लोड पड़ेगा। अभी मेरी जो वीडियो है वो रबड़ के ऊपर है। ये रबड़ होती है, इसके अंदर मैग्नेट भी होता है। इसकी इंस्पेक्शन करना आपसे एक्सप्लेन करूँगा। ये देखें, रबड़ यहाँ से हार्ड हो जाती है, कोनों से हार्ड हो जाती है, या ये कोनों से डैमेज हो जाती है। देखिए डैमेज हुई है। इसको रिपेयर करने का मेथड आपको एक्सप्लेन करूँगा। इसको नरम करने का मेथड आपको एक्सप्लेन करूँगा। इसको कैसे नरम कर सकते हैं, इसकी क्लीनिंग आपसे एक्सप्लेन करूँगा। वीडियो में बने रहें। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको इसकी क्लीनिंग जो आपको एक हफ्ते के अंदर या महीने के अंदर लाजमी करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर चिकनाहट आ जाती है, यहाँ इसके ऊपर लग लग कर इसके ऊपर ये देखें, ये डस्ट आ जाती है। इसको आप कैसे क्लीन कर सकते हैं, वीडियो में बने रहें। स्टेप बाय स्टेप टू पोर्शन की मैं आपको क्लीनिंग और इसकी रबड़ को हार्ड जो है इसको रिपेयर करना आपको एक्सप्लेन करूंगा। अगर आप ये मेरा मेथड यूज़ करेंगे, आपकी फ्रिज की लाइफ भी बढ़ जाएगी, आपकी फ्रिज का जो है डोर की जो है वैल्यू भी बढ़ जाएगी, उसकी जो है थिकनेस भी बढ़ जाएगी अगर आप ये मेथड करेंगे। ये देखें, मेरी रबड़ यहाँ से पंचर है, इसको मैं रिपेयर करूँगा। एक सिलिकॉन की मदद से आप 50 रुपये का सिलिकॉन लेकर इसको फिल कर देंगे। 3-4 घंटे के बाद ये ऑटोमेटिक इसके इक्वल हो जाएगा, जिससे आपकी फ्रिज की जो है सफाई के साथ साथ इसकी रिपेयरिंग भी हो जाएगी। वीडियो को लास्ट तक वॉच करते रहें, आपके लिए एज ए नॉलेज है। जो लोग अपनी फ्रिज की मेंटेन रखते हैं उनकी कूलिंग भी सेव रहती है, उनका जो है रबड़ की वजह से आपकी फ्रिज का बिल जो कंप्रेसर कंटिन्यू चलता है वो कम होगा। थर्मोस्टेट जो है प्रॉपर वर्क करेगी, इसको ऑन ऑफ करवाएगी, ऑटो सिस्टम की मदद से इसको ऑन ऑफ करवाएगी। आपकी प्लेट के ऊपर जो है ज़्यादा बर्फ़ नहीं आएगी, जिससे एक नॉर्मल टेम्परेचर पर हमारा कंप्रेसर चलता रहेगा। अगर ये बर्फ़ आ जाएगी तो इसकी वजह से हमारा नीचे हिस्से पे पानी आएगा, जो स्मेल पैदा करता है। आस्ता आस्ता चीज़ें ख़राब होती हैं, आपका थर्मोस्टेट प्रॉपर वर्क नहीं करता। वीडियो को लास्ट तक देखें। ये मैं अभी इसको क्लीन करूँगा गर्म पानी की मदद से, फिर इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी ऑयल लगाऊंगा। ऑयल लगाने के बाद इसके जो है ये रबड़ को फिल करूँगा सिलिकॉन के साथ। ये मेरी रिपेयर हो जाएगी और मेरी कूलिंग काफ़ी हद तक सेव हो जाएगी और मेरा कंप्रेसर नॉर्मल हाल में ट्रिप करेगा। डियर फ्रेंड्स, ये मेरे पास मैक्स है और लिक्विड है। ये मेरे पास गर्म पानी है, इसके अंदर मैं फिल करके, ये देखें, थोड़ा सा गर्म पानी के अंदर ये मिक्स करेंगे। ये थोड़ा मिक्स करूँगा, इसकी झाग बना लूँगा और इसको मैं रबड़ को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल करूँगा। डियर फ्रेंड्स, ये मेरे पास जो था लिक्विड था, इसको मैं मिक्स कर लूँगा, ऐसे मेरी थोड़ी सी झाग बन जाएगी। ये गर्म पानी, नीम गर्म पानी लेंगे आप और इस तरह आप झाग बना लेंगे। ये मेरे पास डिश वाश लिक्विड है और इसको मैं ऐसे मिक्स करके नीम गर्म पानी में, या जब आप मिक्स कर लेंगे आप। और डियर फ्रेंड्स, ये मेरे पास लिक्विड जो आपको मैंने तैयार किया है, इसको मैं इस कोनों पर मारूंगा। ये देखें, ये इसके कोने हैं, इसको अच्छी तरह मार के ना, ये देखें, आप इसके कोनों को अच्छी तरह साफ़ करेंगे।
साफ़ करने के बाद ये अच्छी तरह साफ़ हो जाएंगे। अच्छी तरह कोनों को साफ़ करें, जो जंग जुंग होगा वो भी उतर जाएगा, जो डस्ट होगी, जो चिकनाहट होगी, क्योंकि नीम गर्म पानी है। और नीम गर्म पानी के का यही फ़ायदा होता है कि आप अपनी फ्रिज को नीट एंड क्लीन कर लेंगे। ये देखें, ये काफ़ी हद तक इसकी सफाई हो जाएगी। ये कोने इसके साफ़ करेंगे अच्छी तरह। असल चीज़ जो कोने होते हैं, इस पर चिकनाहट आ जाती है या इसके ऊपर जंग लग जाता है, क्योंकि थोड़ी बहुत नमी की वजह से। ये देखें, ये साफ़ हो जाएगी। ये सारे कोने आप नीट एंड क्लीन करेंगे। ये देखें, इसी तरह आप ये नीचे वाला पोर्शन साफ़ करेंगे। ये देखें, इसकी हालत आप देख रहे हैं कितनी डस्टी है। आप इसको ये देखें ऐसे साफ़ करेंगे। नीम गर्म पानी होगा और साथ आपके पास क्या होगा, इसके अंदर मैंने डिश वाश यूज़ किया है। डिश वाश का मतलब होता है कि इसे लिक्विड इस्तेमाल कर सकते हैं, आप सर्फ इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास वो था, मैं उसकी मदद से इसको साफ़ कर रहा हूँ। ये देखें, ये अच्छी तरह इसकी सफाई करेंगे। ये नीट एंड थोड़ी देर के लिए आप छोड़ देंगे 5-10 मिनट के लिए, फिर इसको कपड़े की मदद से साफ़ कर लेंगे। आपकी ये रबड़ नरम भी हो जाएगी। और इस पर आप जो नेक्स्ट होगा, ये देखें, ये डैमेज हुई है। इसको अच्छी तरह साफ़ करने के बाद इसके अंदर मैं फिलिंग करूँगा सिलिकॉन की। डियर फ्रेंड्स, ये देखें इसकी जो कंडीशन है, ये मैं नीचे हालत की देखें, ये जंग लगा हुआ है। और यहाँ से ये देखें, इसको आप जितना आप ये देखें, इसकी हालत देख रहे हैं। यही हालत होती है जब आपके कोने जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी कूलिंग ज़्यादा होती है। आप इसको सर्फ की मदद से या लिक्विड की वजह से इसको पहले नरम कर लेंगे, ताकि ये देखें इसकी हालत देख रहे हैं। इसको आप साफ़ एंड नीट एंड क्लीन करेंगे ब्रश की मदद से। और आपकी ये फ्रिज थोड़ी देर के बाद आप इसको देखेंगे, रबड़ नरम भी होगी, रबड़ साफ़ भी होगी। ये देखें, अब ऐसे ऊपर एक ब्रश की मदद से आप अच्छी तरह इसको साफ़ कर सकते हैं। इसकी दरारों में, इसके कोनों में, ये जो जॉइंट होते हैं, ये देख रहे हैं आप, जॉइंटों में अच्छी तरह आप इसको नीट एंड क्लीन करेंगे। ये देखें, मैंने काफ़ी हद तक इसको रिकवर कर लिया है। ये देखें, ये मैंने कुछ देर के लिए इसको छोड़ दिया है। ये देखें, काफ़ी हद तक जो मेरी रबड़ है ये नीट एंड क्लीन हो रही है। हालत देख रहे हैं। आप लिक्विड को थोड़ी देर लगा कर छोड़ देंगे और इसके बाद ये रिएक्शन करेगा। रिएक्शन के बाद अच्छे से कपड़े के साथ साफ़ कर लेंगे, आपकी रबड़ नीट एंड क्लीन हो जाएगी। जहाँ से ये डैमेज है, ये देखिए यहाँ से डैमेज है, इसको मैं सिलिकॉन से फिल कर दूँगा। आपकी जो गैस है प्रॉपर हो जाएगी। ये देखिए, यहाँ से डैमेज है, ये जो चीज़ डैमेज है, ये देखिए होल बना हुआ है। होल होने की वजह से यहाँ से कूलिंग ज़्यादा हो रही है। ये भी मैं फिलिंग कर दूँगा सिलिकॉन की मदद से। ये आपकी रबड़ प्रॉपर नीट एंड क्लीन हो जाएगी। डियर फ्रेंड्स, इसकी दरारों में देखिए मैंने अच्छी तरह जो है लिक्विड को फिल कर दिया है। थोड़ी देर बाद इसको मैं साफ़ करूँगा और मेरी रबड़ नीट एंड क्लीन हो जाएगी। और ये जो हिस्सा है डैमेज है, इसके अंदर सिलिकॉन भरूँगा, इसको भी नीट एंड क्लीन करके साफ़ करूँगा, जिससे मेरी रबड़ की लाइफ बढ़ जाएगी, कूलिंग प्रॉपर हो जाएगी, कूलिंग सेव हो जाएगी। और ये देखिए, इसको मैंने 5 मिनट के लिए छोड़ दूँगा, ताकि ये अच्छी तरह इसकी जो है नरम हो जाए, इसको कपड़े के साथ मैं साफ़ कर सकूँ। डियर फ्रेंड्स, मैं इसकी कंडीशन देख रहे हैं, ये डस्ट निकल रही है। और डस्ट का निकलना यही शो करता है कि इसकी सफाई हो चुकी है। मैंने 5 मिनट इसको वेट करवाया। अब इसको मैं कपड़े की मदद से जैसे ही साफ़ करूँगा, ये मेरी फ्रिज देखें, इसकी रबड़ नीट एंड क्लीन हो गई है। ये आप सर्फ की मदद से भी कर सकते हैं। डिश वाश जो बर्तन धोने वाला था, उसकी मदद से भी आप अपनी फ्रिज की रबड़ को क्लीन कर सकते हैं। आप हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार लाजमी इसको क्लीन करें, आपकी रबड़ की लाइफ बढ़ जाएगी, आपकी कूलिंग सेव रहेगी, आपका कंप्रेसर नॉर्मल हाल में ट्रिप करेगा। अब मैं इसको नीट एंड क्लीन करूँगा कपड़े की मदद से। ये देखें डियर फ्रेंड्स, आप ये ब्रश की मदद से भी इसकी नीट एंड क्लीन कर सकते हैं। इसकी जो ऊपर दरार्स होती हैं, ये देखें, इसके रबड़ के ऊपर जो आपकी डस्ट होती है, ये हमारी ब्रश की मदद से इसके आप नीट एंड क्लीन कर लेंगे। ये देखें, इससे भी आपकी काफ़ी हद तक फ्रिज की जो है ना साइडों से, दरारों में अच्छी तरह ब्रश, बड़ा ब्रश ले रहे हैं आप कपड़े धोने वाला, उससे भी आप इसकी नीट एंड क्लीन कर सकते हैं। इसकी कंडीशन देखें आप, पहले इसकी कंडीशन कुछ थी, अब देखें इसकी कंडीशन, ये काफ़ी हद तक नीट एंड क्लीन हो गई है। और आप इस ब्रश की मदद से भी कर सकते हैं, आप टूथपेस्ट ब्रश के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन ये ज़रा स्टोव के लिहाज से ठीक है। इसको अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। और रबड़ की कंडीशन देखें, अब नीचे वाली रबड़ की कंडीशन देखें, ये भी नीट एंड क्लीन हो चुकी है। अभी मेरा जो नेक्स्ट टास्क जो है, ये जो है
फिलिंग करना है। ये जो डैमेज हुई है इसको फिलिंग करके इसको क्लोज करके आपको शो करवाऊँगा मैं। डियर फ्रेंड, इसकी कंडीशन देखें, ये नीट एंड क्लीन हो गया, कोने इसके साफ़ हो गए हैं, ऊपर वाला पोर्शन है मेरा, ये देखें इसकी हर चीज़ प्रॉपर हो गई है, रबड़ जैसे न्यू होती है उस तरह हो गई है। और यही मैं आपको कहता हूँ, एक हफ्ते में एक बार इसको लास्ट भी नीट एंड क्लीन करें या महीने में करें। नीचे वाला पोर्शन भी ऐसे ही नीट एंड क्लीन हो गया। डियर फ्रेंड, इसको थोड़ी देर के लिए खुश करने देंगे। खुश करने के बाद इसकी फीलिंग करूँगा मैं, फीलिंग करूँगा, और फीलिंग करने के बाद इसके साइडों पर ये जो कोने होते हैं इसको मैं जो है ऑयल लगा कर इसको रिकवर कर लूँगा, और ये आपकी फ्रिज का डोर प्रॉपर वर्क करेगा। ये देखें मेरे पास सिलिकॉन है, ये सिलिकॉन ले आएंगे आप बाज़ार से, 50 रुपए की आएगी। अगर आपकी कहीं से फ्रिज की कोने ख़राब हैं, नोकें ख़राब हो चुकी हैं या कोनों में सुराख है, आप इसको सिलिकॉन की मदद से, ये सिलिकॉन है, इसकी मदद से आप इजीली इसको फिल कर सकते हैं। ये मेरे पास बड़ी है, आप छोटी सिलिकॉन भी लेके आ सकते हैं जो 50 रुपए की या 60 रुपए की आती है। उससे आप अपनी फ्रिज की लाइफ, ये कोने जो हैं जहाँ पर लीकेज है या डैमेज हो चुका है उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, ये बाज़ार से आपको सिलिकॉन की छोटी बोतल भी मिल सकती है, छोटा जार भी मिल सकता है। मेरे पास घर में पड़ी थी और मैंने ये सिलिकॉन निकाल लिया है। इसके जो कोने हैं यहाँ फिल करूँगा मैं, ये देखें ये कोने हैं, इसको फिल करूँगा, इस कोनों को फिल करूँगा, जहाँ जहाँ ये सिलिकॉन लग सकती है इसको फिल करूँगा मैं। और अभी मेरे वीडियो में साथ बने रहें। ये मैं सिलिकॉन रखूँगा थोड़ी देर के लिए। ये देखें, आप थोड़ी सी सिलिकॉन लेंगे और आप ऐसे हाथ की मदद से, ये देखें, इस कोनों पर लगाएंगे आप, ये देखें जहाँ कोनों में गैप है इस गैप को फिल कर देंगे। आप हाथ की मदद से लगाएंगे ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये फिल कर लेंगे कोनों को। इसके अलावा नीचे वाले कोने को भी आप इसी तरह ये सिलिकॉन आप हाथ पर लगा लेंगे, और ये जो कोने उभरे हुए हैं ये देखें यहाँ पे रबड़ जो है इसको आप इसी तरह, ये जो गैप है इसको फिल कर देंगे ताकि आपकी कूलिंग कम ज़ाया ना हो। ये देखें मैं सिलिकॉन हाथ की मदद से लगा रहा हूँ ताकि ये जो गैप है इसको प्रॉपर किया जा सके। इसी तरह ये है, इसको मैं फिल करूँगा। इसी तरह मेरे इस कोने को, नीचे वाले पोर्शन वाले कोना है जो है, इसके अंदर जो गैप है, ये देखें, इसको हाथ की मदद से लगाएंगे। इससे ये होगा कि आप हाथ वॉश कर लेंगे, लेकिन ये हाथ की सफाई से ये होगा, ये प्रॉपर अपनी कोनों पर बैठेगी। जहाँ जहाँ इसका गैप है ऊपर वाला पोर्शन में भी इसी तरह आप लगाएंगे। इसी तरह नीचे वाला पोर्शन जो है, ये देखें ये कोने आपके ख़राब हैं, इसको आप अच्छी तरह कोनों को फिल कर देंगे। एक 50 रुपए की मदद से आप अपने रबड़ की लाइफ को बढ़ा लेंगे, और इससे आपकी क्या होगा, लाइफ बढ़ जाएगी रबड़ की। ये देखें, ये देखें कोने से आप अच्छी तरह कोने लगा के, ये देखें ये मेरी रबड़ नीट एंड क्लीन हो चुकी है। अब ये जो पोर्शन है इसमें देखें गैप ज़्यादा है, यहाँ से डैमेज हो चुकी है और हार्ड हुई है। यहाँ मैं इसको फिल करूँगा प्रॉपर। फिल करने के बाद इसके ऊपर मैं ऑयलिंग करूँगा। ये देखें ये गैप है, कुछ गैप हमारे इस तरह के भी होते हैं, ये जो बॉडी के साथ होते हैं, इसको भी आप फिल कर सकते हैं ये हाथ की मदद से। ये देखें मैंने सिलिकॉन की मदद से आप थोड़ा थोड़ा लगा लेंगे अपने हाथ की मदद से। ये देखें आप इस सिलिकॉन को ऐसे लगा देंगे ताकि जो फिलिंग है वो मुकम्मल हो जाए। ये देखें इसकी फिलिंग कंप्लीट हो गई है। ये हाथ की मदद से आप जितना कर सकते हैं आप हाथ की मदद से करेंगे, जिससे आपकी ये जो गैप है ये भी क्लियर हो जाएगा। आप रबड़ की जो है इसके कोने भी आपके प्रॉपर हो जाएंगे। डियर फ्रेंड्स, ये देखें मैं ये सिलिकॉन ली है, आपको पहले मैंने कोने फिल किए हैं। अब मैं ये सिलिकॉन की मदद से ये जो खाना पोर्शन है जहाँ पर ज़्यादा मेरा गैप है, ये देखें इस गैप पर मैंने लगाई है, और इसको क्या करेंगे आप इसको अच्छी तरह फिल करेंगे। ये देखें ताकि इसके कोनों के अंदर अंदर तक सही तरह हमारी सिलिकॉन चली जाए। ये देखें ताकि हमारी जो कूलिंग वाला पोर्शन है उसमें जो लीकेज हो रही है प्रॉपर हो जाए। ये देखें इस कोने को आपने भर दिया है, यहाँ से डैमेज थी और मैंने ये रबड़ को प्रॉपर कर लूँगा। ये देखें ये सिलिकॉन की मदद से आप, ये देखें इस तरह पोर्शन को मैंने फिल कर दिया है। आपकी जो कूलिंग है वो कम से कम ज़ाया होगी और रबड़ जो है वो नरम है। ये देखें अब ये कुछ देर के लिए आप फ्रिज को के साथ इसको लगा देंगे, जिससे ये होगा हमारी जो रबड़ है यहाँ से जो है वो जो कूलिंग ज़ाया होती थी वो प्रॉपर हो जाएगी। ये देखें आप हाथ की मदद से करेंगे तो ये होगा कि प्रॉपर बैठेगी। ये देखें अब, ये देखें इस पर गैप था वो रिकवर हो चुका है। अब मैं इसको बंद करूँगा। ये देखें फ्रिज को बंद करता हूँ और ये देखें प्रॉपर बंद हो गई है। ये देखें जो गैप था रबड़ की मदद से वो काफ़ी हद तक रिकवर हो चुका है।
देखें काफ़ी हद तक रिकवर हो चुका है। और अभी मैं जो है ना इसका ये करने के से बाद मैं इसके कोनों पर जो रबड़ लगाई है, इसको सिलिकॉन लगाई है, इसको थोड़ा नरम करने के लिए मैं यहाँ पर थोड़ी सी ऑयली लगा दूँगा, थोड़ा ऑयल लगा दूँगा ताकि ये हिस्सा जो है सही तरह वर्क करे। डियर फ्रेंड्स, आप कोई सा ऑयल लेकर इसकी रबड़ को थोड़ा थोड़ा आप ऑयली कर लेंगे, इसको लुब्रिकेट कर लेंगे ताकि आपकी जो रबड़ है खुश्क हुई हुई है, इसको मैं ऑयल की मदद से थोड़ा थोड़ा लुब्रिकेट कर लूँगा ताकि ये देखिए कोने काफ़ी हद तक रिकवर हो चुके हैं। ये यहाँ थोड़ी थोड़ी मैं रबड़ पर थोड़ा सा ऑयल लगा दूँगा ताकि मेरी रबड़ जो है अच्छी तरह जो हार्ड ना हो, नरम रहे। मैं ऑयल लगा कर आपसे शो करवाऊँगा। ये सारे कोने ये देखें ये फिल हो चुका है और ये सारे मेरे कोने प्रॉपर हो जाएँ। डियर फ्रेंड्स, ये देखें आप थोड़ा सा ऑयल अपनी हाथ की फिंगर के साथ लगा कर इसके ये देखें थोड़ा थोड़ा ऑयली कर लेंगे। ये देख रहे हैं आप, थोड़ा थोड़ा ऑयली आपको शाइनिंग नज़र आ रही होगी। थोड़ा थोड़ा आप ऑयली कर लेंगे, ऊपर के पोर्शन को भी थोड़ा ऑयली कर देंगे ताकि इसको बाद आप 2-3 दिन के बाद आप इसको ये देखें थोड़ा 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 हाथ की फिंगर की मदद से इसको थोड़ा ऑयली कर देंगे। ये लुब्रिकेट हो जाएगा, थोड़ी शाइनिंग देखे आ रही होगी रबड़ में। ये आप काम करेंगे, ये आपकी रबड़ की लाइफ बढ़ जाएगी। ये देखें सिलिकॉन लगाई है, वो थोड़ी देर के बाद स्टिक हो चुकी है। आप इसी तरह ये देखें थोड़ा सा ऑयल लेंगे, आप हाथ की मदद से इसको आप फैलाएंगे। ये देखें आप थोड़ा सा ऑयल कर लेंगे, इससे लुब्रिकेट हो जाएगा आपका दरवाज़ा। ये देखें ऐसे आप रबड़ की शाइनिंग बढ़ गई है। ये देखें आप इसी तरह आप हाथ की मदद से नीचे वाले पोर्शन पर भी ऐसे ही आप लगाएंगे। ये देखें आप इसके दरारों पर अच्छी तरह आप थोड़ा सा ऑयल कर लेंगे। हाथ से लगाएंगे तो कम भी लगेगा और अच्छी तरह रिकवर भी हो जाएगा कोने इसके, और आपकी जो रबड़ है ये प्रॉपर वर्क करेगी। ये देखें आप हाथ की मदद से आप इसको लगा लेंगे। सिलिकॉन जहाँ लगी है वहाँ आपने थोड़ा देर के बाद लगाना है क्योंकि वहाँ पर ये होगा कि वो सिलिकॉन अभी नरम है। ये देखें आपके कोने ठीक तरह वर्क करेंगे। ये मैंने इसे ऑयल लगा रहा हूँ इसे, ये देखें शाइनिंग भी आ गई, आप देख रहे होंगे रबड़ में, और रबड़ की लाइफ भी बढ़ जाएगी। इसी तरह आप अपनी तमाम चीज़ों को मेंटेन कर सकते हैं। देख रहे हैं ये देखें रबड़ की शाइनिंग चेक करें, रबड़ आपकी नीट एंड क्लीन हो गई है। इसके कोनों पर सिलिकॉन लगी हुई है और ये देखें सारा मेरी रबड़ प्रॉपर शाइनिंग भी कर रही है। ये देखें नरम भी हो गई है। हमेशा ये कोनों पर लाजमी वो लगाया कर, अभी ये सिलिकॉन लगी है, ये सिलिकॉन खुश्क हो जाएगी। इसके कोनों पर लाजमी ऑयल लगाएं ताकि ये कोने हमारा ज़्यादातर यहाँ लगते हैं आके। ये देखें वैसे ये नरम हो चुकी है, देखें बिल्कुल नरम हो चुकी है। मैंने इसको साफ़ किया है, ये नरम सॉफ्ट हो गई है और ये हार्डनेस इसकी अंदर ख़त्म हो गई है। ऑयल लगाने से ये और नरम हो जाएगी और इसकी लाइफ बढ़ जाएगी। अभी ये देखें मैं इसको बंद करता हूँ, ये देखें प्रॉपर बंद हो रही है। इसके अंदर कोई किसी भी जगह पर जो है लीकेज नहीं है कि आपका प्रॉपर अपनी जगह पर बैठी है। ये देख रहे हैं आप अपनी जगह प्रॉपर बैठी है, बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ मैग्नेट इसका प्रॉपर वर्क कर रहा है, कोई इसके अंदर गैप नहीं है। और इसी तरह ये नीचे वाला पोर्शन है उसके अंदर भी यही देखें प्रॉपर गैप नहीं है, प्रॉपर इसका वर्क कर रहा है, प्रॉपर इसके अंदर वर्किंग कर रहा है। मेरी वीडियो आज की जो थी वो एक फ्रिज की रबड़ के ऊपर थी, उसको मैंने रिपेयर करना आपसे एक्सप्लेन किया। मेरी रबड़ की क्लीननेस देख लें और इसकी जो है वर्किंग है। मैंने कोशिश की है कि वीडियो शार्ट से शार्ट बने ताकि आप ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें सीख सकें। ये देखें ये शाइनिंग कर रही है, ये अपनी रबड़ की लाइफ को बढ़ा सकते हैं, कूलिंग को प्रॉपर कर सकते हैं, कंप्रेसर को प्रॉपर ट्रिप करवा सकते हैं थर्मोस्टेट की मदद से। ये सारे फॉल्ट आपके एक रबड़ की वजह से आते हैं। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को वॉच कीजिए। थैंक यू।